वेलकम बैक टू सूरज कंप्यूटर्स। मैं अमित। सूरज कंप्यूटर्स में हम आपको आज बता रहे हैं कॉम्पैक्ट 510 लैपटॉप कीबोर्ड चेंज। जैसा आप देख रहे हो इस कीबोर्ड की कुछ कीज़ निकली हुई हैं और कुछ की काम नहीं कर रही हैं। जैसा कि आपको पता ही है, वैसे हम बता देते हैं आपको कि हमारा ऑफिस ILD मॉल में है, सूरज कंप्यूटर्स के नाम पे, सोना रोड पे सर। तो आज हम आपको बता रहे हैं कि ये कॉम्पैक्ट 510 का कीबोर्ड कैसे चेंज होता है। बढ़िया सर। बना रहे थे। जैसे कि आप देख रहे हैं, ये पुराना कीबोर्ड है, हम इसमें दूसरा नया कीबोर्ड लगाएंगे। अब बोलिए, ले आओ स्क्रीन की दिक्कत लगे। रेडी रखो ना करके, जैसा कि आपने देखा, ये हमने कीबोर्ड चेंज कर दिया है इसका। आप बताना ज़रूर कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। सब्सक्राइब करें, लाइक करें हमारा चैनल। थैंक यू फॉर सूरज कंप्यूटर्स।